अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल चाल है। उम्मीद करता हूँ सब लोग खैरियत से होंगे। तो बहुत दिनों बाद आज फिर से आपके लिए एक वीडियो लेकर आया हूँ। तो उम्मीद करता हूँ आपको बहुत पसंद आएगी। अच्छा जी, ये एक 1815 की VFD है जिसके अंदर फॉल्ट आ रहा है। फॉल्ट ये है कि OC3 का फॉल्ट आ रहा है। कुछ भी कर लें, ये फॉल्ट नहीं जा रहा। ठीक है, तो ये लगातार फॉल्ट जो है आ रहा है। अब मैं आपके सामने ये चेक करूँगा कि इसको क्या फॉल्ट है और आपको पहले दिखा दूँ कि कौन सा फॉल्ट आ रहा है। अच्छा जी, अभी ये मैंने चालू की है, इसे चला के चेक करते हैं। ये देखेंगे, ये फॉल्ट है। अच्छा, ये फॉल्ट तो आ रहा है इसकी वजह से, ये जो है ना OC3 फॉल्ट आ रहा है। अच्छा, ये फॉल्ट जो होता है इस चीज़ का होता है, आउटपुट सेंस, एम्पेयर, फ्रीक्वेंसी वगैरह जो है इन IC ने सेंस करनी होती है। ये जो हैं 7840, ये 7840 लगे होते हैं। तो सबसे पहले हम इन्हें चेक करेंगे कि आया इनकी जो सप्लाई है वो आ रही है या नहीं आ रही। तो आए फिर हम चेक करते हैं इसकी सप्लाई को। ये हमारा वोल्टेज मीटर आ गया। ये इसका 78.5 लगा हुआ है। इस जगह के ऊपर इसके आते हैं 15 से 14 वोल्टेज जो कि नहीं आ रहे। अब हम इस दूसरे की चेक करेंगे। ये देखें जी, ये हमारे नंबर 2 वाले का आ गया। ये नंबर 3 आ गया। इसकी भी ड्राइव ये भी हमारी ड्राइव नहीं आ रही। अब हम इसकी कंटिन्यूटी चेक करेंगे कि आया ये 78.5 ख़राब तो नहीं, क्या इसके आगे जो 7840 लगा है क्या वो तो नहीं ख़राब, शॉर्ट तो नहीं है जिसकी वजह से सप्लाई ऑन नहीं हो रही। ये हमारा कंटिन्यूटी मीटर आ गया। ये बिल्कुल ओके है, कोई शॉर्टेज नहीं है इसके अंदर। ये भी ठीक है। अच्छा जी, ये हमारे ठीक हैं। अभी तक यहाँ पर सप्लाई इन दोनों की जो 15 वोल्टेज है वो नहीं आ रहे। तो वो हम चेक करने के लिए, इसकी सप्लाई जो है वो पीछे से ही नहीं आ रही, तो उसके लिए हमें देखना पड़ेगा कि इसका क्या मसला है। तो वो मैं अभी चेक करके फिर से आपको बताता हूँ कि इसका क्या मसला था और क्या हल निकला। हाँ जी, तो हमारा मसले का हल जो है वो हल हो गया है। हमें पता चल गया था क्या फ़ॉल्ट है। थोड़ी देर खपत के बाद तकरीबन 1-2 घंटे लगे, तो फॉल्ट हमारा ट्रेस हो गया था। तो आपको भी बताते हैं, वीडियो पूरी देखा करें, स्किप ना किया करें। अच्छे से समझने के लिए एक बार अच्छे से वीडियो देखेंगे तो आपको दोबारा खपने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। ठीक है, हम आपके लिए खपते हैं, तो आप भी हमारे साथ पूरा कोऑपरेट किया करें, पूरी वीडियो देखा करें। ये हमने अब सप्लाई दी है, ये हमारा इन्वर्टर अब ऑन होगा। ये लें जी, कोई फॉल्ट नहीं, डायरेक्ट फ्रीक्वेंसी के ऊपर गया। ठीक है, ये हमने रन किया है तो रन ये हो गया। मसला इसका ये था, मैं आपको सप्लाई भी चेक करवा दूँ। ये लें जी, अब ये इसके वोल्टेज सप्लाई के आ गए हैं 15 वोल्ट। मसला हमारा ये था, ये जो हमारे हैं 78.5 SMD में लगा हुआ है, ये दो, इनकी सप्लाई जो नहीं आ रही थी वो यहाँ से आती है, इन कैपेसिटर से। अच्छा जी, ये नहीं आ रही थी। अभी हमने जब इसको
काफ़ी देर लगाने के बाद तसल्ली की है, तो हमें पता चला है कि इसका जो लाइन होती है वो डैमेज हो गई थी, जो हमने अब दोबारा लगाई है। ये चेक करें, ये जो है यहाँ से हमने ये वाली लाइन जो है हमारी डैमेज हो चुकी थी। ये देखिए, ये हमने अब दोबारा ये लाइन लगाई है, हमारा मसला हल हो गया है। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और अपना कमेंट में अपना राय भी दीजिएगा। जो हमें आते हैं हम आपको सिखाएंगे, और जो आपको पता है वो हमें बताइएगा। अपनी कीमती राय ज़रूर दीजिएगा। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। अल्लाह हाफिज़, दुआ में याद रखिए।